नमस्कार मित्रों, आज प्रिय कवि साहित्यकार पीयूष कुमार जी का प्रथम कविता संग्रह सिमर सोत में सांझ से ली गई कुछ कविताओं का पाठ करूंगी। पहली कविता का शीर्षक है सिमर सोत में भोर। कार्तिक के महीने में राजा पहाड़ पर उतरती है सुबह। पहाड़ के कहने के बाद ही सिमर सोत की फुनगियों पर तैरती हैं किरणें। खेतों की मेड़ों पर खिले कॉस्मोस के नारंगी फूल हंसकर बात कर रहे पक रही फसल से। पास ही खपरेल वाले मिट्टी के घर में बाघर साय का छोटा लड़का आंगन की धूप में लिख रहा है वर्णमाला, जिसे सुबह देर तक निहार रही है लाड़ से। सड़क के साथ बहते बगझुलवा झरने का निर्मल जल अगोर रहा है बिहारी ट्रक ड्राइवरों को, जो यहाँ आते जाते तन मन धोकर फरिया लेते हैं। स्लीपर कोच की अपर बर्थ में लेटा कवि देख रहा है खिड़की से बाहर। कोहरे की धुंध में लिपटे साल के पेड़ भाग रहे हैं, जिनसे छन कर आते सूरज की उजास उसने भर ली है अपनी आंखों में। बड़े मोड़ के पहले वाला घाट का मंदिर शांत बैठा है तपस्वी की तरह। उसके रक्षा कवच पर विश्वास है पूरे जंगल को। इसके सामने से गुजरते समय हर ड्राइवर 2 बार हॉर्न बजाता है, जिसकी आवाज से आँख खुलती है उन्हीं दे सिमर सोत की। जिसकी आवाज से आँख खुलती है उन्हीं दे सिमर सोत की। पीयूष जी की एक और कविता सुनते हैं, सिमर सोत में बारिश। हर साल आषाढ़ की पहली नमी सोख कर सिमर सोत का प्यासा जंगल बिखेर देता है जमीन पर पुटू, ताकि सोनापति उसे दोने में लेकर पाढ़ी के पहले वाले मोड़ पर 40 रुपए में बेच सके। सवारी बस की रफ्तार कम होती है पाढ़ी मोड़ पर। खिड़की से सिर निकालकर जोर से पूछता है कंडक्टर, 20 में देगी? महुए के नीचे भीगती बैठी सोनापति इनकार में सिर हिलाती है। किराए में 5 रुपए भी कम नहीं करने वाला कंडक्टर बड़बड़ाता है। इन लोगों का भी भाव बढ़ गया है। बस में बैठा कवि सोचता है, जब विकसित सभ्यता की चमक में संसाधनों और श्रम के लूट का मिट्टी और पसीना शामिल है, ऐसे वक्त में सोनापति का इनकार में सिर हिलाना एक जरूरी घटना है। मंथर सिमर सोच से कवि पूछता है, यह इनकार जरूरी था? वह सहमति में सिर हिलाती उछाह लेने लगती है। वह सहमति में सिर हिलाती उछाह लेने लगती है और भीगता हुआ जंगल मुस्कुराता है आषाढ़ की इस बारिश में। और भीगता हुआ जंगल मुस्कुराता है आषाढ़ की इस बारिश में। कुछ कविताएं और। शीर्षक है ईयरफोन। ईयरफोन 1। हेलो, हाँ जरा ईयरफोन लगा लूं? और सरसराने लगती है आवाजें। इस समय ईयरफोन के तार सुलझाने में लगता है। जिंदगी का खास वक्त कम हो गया है। चुस्कियों में बातें कर रही है चाय। उसके गालों को छू रहे ईयरफोन के तार। चाय हंसकर कहती है, देखो ना, ये कप तुम्हारे जैसा है, जिससे पी रही हूं घूंट घूंट मीठी सी जिंदगी। ईयरफोन पर बात करते रेलिंग पर झुक गई है शाम। गुनगुना रही है, तू मिले दिल खिले। फिर किसी बात पर हंसती है और सिंदूरी हो जाती है। 2 सफेद तारों से आती आवाज मन से देह तक पसर रही है, बुन रही है धुन जीवन की।
दो सफेद तारों से आती आवाज मन से देह तक पसर रही है, बुन रही है धुन जीवन की। ईयरफोन 2। तैयार होते बताती हो मार्केट जा रही हूं। स्कूटी के स्टार्टर की आवाज सुनाई देती है। अभी मोबाइल साइलेंट है, पर ईयरफोन के दोनों सिरे जीन्स के पॉकेट से बाहर झांक रहे हैं। इग्निशन में की रिंग लटक रही है, तुम्हारे नाम के पहले अक्षर वाली। अभी ट्रैफिक होगा, उसका शोरगुल होगा और होंगे पीली पगड़ी पहने अमलतास, आइसक्रीम लेती बच्ची, धूप में ठेला धकेलता मजूर, जिसे काली बीएमडब्ल्यू पीछे से बार बार हॉर्न दे रही है। ग्लोब स्क्वायर एलईडी स्क्रीन में विज्ञापन चल रहा है, जिसमें ईयरफोन लगाए लड़की खुली आंखों से हंस रही है। जरा देखो तो ऊपर आसमान में एक चिड़िया उड़ रही है। उसके अपने आसमान में अपने पंखों की ताकत से, उसके अपने आसमान में अपने पंखों की ताकत से। पीयूष जी की कुछ कविताओं के साथ आगे बढ़ते हैं। प्यार, बारिश और यादें एक। बारिश ही तो हो रही थी जब तुमसे मिला था आखिरी बार। एक बूंद ठहरी थी तुम्हारे होठों पर जब तुमने कहा था विदा। आज भी बारिश हो रही है और आंखों में अनजाने ही वह बूंद उभर आई है। 2। बड़ी मुश्किल से 3 लफ्ज लिखे थे तुमने, कहा था अकेले में पढ़ना। बारिश में उड़ता फिरा था मैं, मुट्ठी में वह पुर्जा दबाए। जब खोला तो पाया स्याही में बदल चुके थे लफ्ज। नीला होता है प्यार का रंग, उसी बारिश में मैंने जाना था। नीला होता है प्यार का रंग, उसी बारिश में मैंने जाना था। 3। तुम्हारे शहर से गुजरते बरसों बाद वही रुका था मैं, जहां कभी हम खड़े थे भीगते, माथे झुकाए लट संवारते। तुमने मुस्कुरा कर देखा था और लट में उलझी बूंद गालों पर ठहर गई थी। आज अभी देखो ना यहाँ, ठीक उसी जगह एक गुलमोहर पत्तों पर बूंद लिए इस बारिश में भीग रहा है। एक गुलमोहर पत्तों पर बूंद लिए इस बारिश में भीग रहा है। बहाना ही था बारिश का। प्यार, बारिश और यादें 4। बहाना ही था बारिश का, तुम्हारी खिड़की के सामने वाले पेड़ के नीचे खड़े भीगते तुम्हें देखने का कभी। अब मैं वहां से नहीं गुजरता। कुछ बरस हुए म्यूनिसिपैलिटी वालों ने वह पेड़ काट दिया है। अब मैं वहां से नहीं गुजरता। कुछ बरस हुए म्यूनिसिपैलिटी वालों ने वह पेड़ काट दिया है। आइए सुनते हैं पीयूष कुमार जी की कुछ और कविताएं सिमर सोत में सांझ से ली गई। शीर्षक है लॉकडाउन में प्रेम। लॉकडाउन में जब घरों में लोग कैद हैं, फिक्र भरा मैसेज आता है तुम्हारा, बाहर न निकलना, निकल भी गए तो छूना मत किसी चीज को, हाथ धोना बार बार, सैनिटाइजर ना हो तो साबुन से हाथ धोना, और हाँ मास्क जरूर लगाना। सहमति में हाँ कहता हूं और छा जाती है चुप्पी। इस चुप्पी में वुहान से लेकर इटली, स्पेन, अमेरिका और भीलवाड़ा तक की खामोशी दर्ज है। फिर आती हैं तस्वीरें अपने सैकड़ों मील दूर घर को जाते लोगों की, लाखों लोगों की ऐसी वापसी इतिहास ने पहली बार देखा था। मजबूर कदमों और भूखे पेट ने नापी थी बेबस गांव तक की राह, इस उम्मीद में कि देह को 2 मुट्ठी अपनी मिट्टी तो मिल सकेगी। फोन पर यह सब बात करते नम हो जाती है तुम्हारी आवाज। पूछता हूं कभी
अब मिलना होगा। कहती हो जहां हो, जैसे हो, ठीक से रहो। तुमसे मिलने से ज्यादा तुम्हारा होना जरूरी है। तुमसे मिलने से ज्यादा तुम्हारा होना जरूरी है। एक और कविता सुनते हैं पीयूष जी की। शीर्षक है पीले फूलों के बीच प्रार्थना। कल पतझड़ के जंगलों से गुजरती सड़क वाली तस्वीर पर तुमने ख्वाब बुने थे, काश इस पर हम साथ होते। हाँ, मैं तुम्हें दिखाता सिंदूर नदी के मोड़ पर उड़ते हुए नीलकंठ, जिनके पंखों में प्रेम में पगी तुम्हारी आंखों का नीलापन दिखता है। मैं दिखाता तुम्हें वीराने में वह टूटी झोपड़ी जिसने बारिश से बचाने मुझे 2 बार आसरा दिया था। आज बेसहारा छोड़ उसका मालिक जाने कहां चला गया है। तुम साथ होती तो बाइक रोककर मिलवाता कन्हान नदी के तीर पर बसे शिवपुर प्राथमिक शाला के उन बच्चों से जो मुझे आते जाते हाथ हिलाते हैं मुस्कान के साथ। तुम होती तो सड़क किनारे सरसों के खेतों पर ले जाता तुम्हें। हम वहां प्रार्थना करते, धरती रहे सदा हरियर, प्रेम इन पीले फूलों सा सदा शोभित होता रहे, पल्लवित होता रहे। प्रेम इन पीले फूलों सा सदा शोभित होता रहे, पल्लवित होता रहे। आइए देखते हैं पीयूष कुमार जी की कुछ प्रेम कविताएं। सर्दियां, प्यार और यादें। 1। अपनी खिड़की के कांच में जमी धुंध पर कभी लिखा था तुमने उंगलियों से मेरा नाम। वह धुंध लौट आई है अभी मेरी खिड़की पर तुम्हारे नाम के साथ। वह धुंध लौट आई है अभी मेरी खिड़की पर तुम्हारे नाम के साथ। सर्दियां, प्यार और यादें। 2। उन सर्द शामों को दोनों उंगलियां होठों से लगाकर सिगरेट की तरह भाप छोड़ती, कितना हंसती थी तुम। इन सर्दियों तुम्हारी वह भाप मेरी आंखों में पिघल रही है। इन सर्दियों तुम्हारी वह भाप मेरी आंखों में पिघल रही है। सर्दियां, प्यार और यादें। 3। पिछली सर्दियों नुक्कड़ कैफे में मेरे हाथ पर अपना हाथ रखकर तुमने आंखों से कहा था, बिल मुझे देने दो। कितने गर्म हाथ थे तुम्हारे। अभी जैकेट की जेब में उसी बिल के पुर्जे को मुट्ठी में संभाले हो। तुमने अपने गर्म हाथ फिर से रख दिए हैं मेरे हाथ पर। सर्दियां, प्यार और यादें। 4। इतनी ठंड है, स्कार्फ बांध लो ना, तुम्हारी एक्टिवा को चलाते मैंने कहा था। लिफ्ट व्यू मिरर में तुमने मुस्कुराकर कहा, फिर तुम्हें मिरर में कैसे देखूंगी। अभी अपनी बाइक पर हूं, व्यू मिरर में लंबी सूनी सड़क दिख रही है। अभी अपनी बाइक पर हूं, व्यू मिरर में लंबी सूनी सड़क दिख रही है।